बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज रात सोमवार 20 जनवरी मुल्क भर का मौसम कैसा रहेगा? मौसम की हर अपडेट से बाखबर रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दे। बहुत शुक्रिया। महकमे मौसमियात की ताज़ा तरीन सूरत हाल के मुताबिक मगरबी हवाओं के एक नए सिलसिले के ज़ेर असर कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान के अक्सर इलाकों में बादल और मौसम जुज़वी तौर पर अबरा आलूद और कहीं कहीं हल्की सी दरमियानी बारिश। पहाड़ों पर बर्फबारी के सिलसिले जारी। बालाई सिंध, जनूबी पंजाब और खता पठान में हल्के बादल मौजूद। इस स्पेल के दबाव से दीगर इलाकों समेत मगरबी शिमाली इलाकों में अच्छी बारिश। पहाड़ों पर बर्फबारी। कराची समेत सिंध की साहली पट्टी पर मौसम बदस्तूर खुश्क और सर्द और बेशतर मैदानी और जनूबी इलाकों में सुबह और रात के औकात में अच्छी ठंडक बरकरार रहने का इम्कान है। आइंदा 24 घंटों के दौरान मुल्क के बालाई और सियाहती मकामात शिमाल मगरबी बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा और खता पठार समेत बालाई पंजाब में मौसम जुज़वी तौर पर अबरार रहने के साथ बारिश। पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान। इस दौरान कोयटा, चमन, जोब, किला सैफुल्ला, ज़ियारत, पंजगोर, ग्वादर, तरबत और दीगर इलाकों में बारिश। बलूचिस्तान के शिमाल मगरबी और पहाड़ों पर ज़बरदस्त बर्फबारी का इम्कान। कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में मौसम जुज़वी तौर पर अबरार रहने के साथ बारिश। पहाड़ों पर शदीद बर्फबारी का इम्कान। बारिश और बर्फबारी के बाद सियाहती मकामात पर सफ़र के दौरान एहतियात करें। पंजाब के मशरकी और वस्ती इलाकों में सुबह के दौरान धुंध छाई रहेगी। कराची समेत सिंध की साहली पट्टी पर मौसम खुश्क रहने का इम्कान। जनूबी वस्ती पंजाब और सिंध के बालाई इलाकों में मौसम जुज़वी तौर पर अबरा आलूद रहने का इम्कान है। वेदर लवर्स अपने इलाके का मौसम जानने के लिए शहर का नाम कमेंट करें और इसके साथ मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।